गाइस, ये लड़का अपनी कार में सामान रख रहा होता है, तभी एक लड़की भाग कर आती है और कार की डिग्गी में बढ़ जाती है। तो ये लड़का इस लड़की से पूछता है, तुम मेरी कार के डिग्गी में क्यों बैठ गई? तो ये लड़की बोलती है कि मेरे पीछे दो लड़के पड़े हैं, वे मुझे मारना चाहते हैं। तो ये लड़का ही लड़की से घर से बाहर आने को कहता है। तो ये लड़की लड़के के आगे हाथ जोड़ने लगती है, तभी पीछे से दोनों लड़के आ जाते हैं और इस लड़के से इस लड़की के बारे में पूछने लगते हैं। तो लड़का उन्हें पार्क की ओर भेज देता है। तभी यह लड़का उसे लड़की को कार की डिग्गी से बाहर निकलता है और कहता है कि वो दोनों लड़के चले गए और इस लड़की को पानी पीने के लिए एक बोतल देता है। पार्ट 2 देखने के लिए कमेंट करें।